अल्लाह तब आसमानों में किसी अमर का फैसला फरमाता है तो फरिश्तों को आगाही होती है तो फरिश्ते अपने पर जो हम फड़फड़ाते हैं अपने परों को मारते हैं अल्लाह के फैसले की हैबत से अल्लाह तो के उस फरमान उस कौल की हैबत से अपने परों को मारते हैं जैसे आप एक संगत या जंजीर लोहे की उसे किसी चिटियल किसी किसी पत्थर पर मारे जैसे एक रूहान है समझे मरमर है उस पर आप जंजीर मारें या एक लोहे का संगल मारें तो जैसी आवाज़ पैदा होती है वैसी आवाज़ फरिश्तों के परों से जो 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 लगती हैं उनसे एक आवाज़ पैदा होती है अल्लाह ताला उनके दिलों में वो अपना कौल और उस कौल की हैबत दाखिल करता है कि उस फैसले को जब फरिश्ते बताते हैं तो कभी कभी वो जिन सुन लेते हैं जो चोरी छुपी ऊपर बैठे होते हैं तो आवाज फिर इन जिनों के कानों में पड़ गई उस फैसले का इल्म हो गया अब वो जिन जल्दी से नीचे आ रहा है उस फैसले को अपने उन काहनजूमियों और शायरों को सुनाने के लिए कभी कभी ये मौका मिलता है अक्सर को तो शहाबिब ऐसे जिनों को पकड़ लेता है और जला कर कर देता है लेकिन कभी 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 ये जिन सबक ले जाते हैं छूट क्यों जाते हैं उनका छूट जाना दर हकीकत الله تعالى كيف الاجمعيشه